नमस्कार, मैं डॉक्टर संतोष आपका स्वागत करता हूं आज के इस नए यूट्यूब के वीडियो में। आज की इस वीडियो में बात करेंगे एक एक्यूट दवाई जिसका नाम है सैंग्यूनेरिया नाइट्रिका। जी हाँ दोस्तों, कल हमने बात की थी सैंग्यूनेरिया कैंडेसिस के बारे में। तो वहां पर कमेंट में बहुत सारे लोगों ने मुझे ये पूछा था कि आज के दौर का जो ये वायरल सीजन चल रहा है उसके बारे में कुछ बात की जाए, इन्फ्लुएंजा फ्लू के बारे में कुछ बात किया जाए। वैसे तो बहुत सारे वीडियोस बन चुके हैं दोस्तों, लेकिन आज इस मेडिसिन के संदर्भ में मैं बताना चाहूंगा कि ऐसा कोई भी वायरस नहीं है, चाहे CO हो, उससे भी खतरनाक वायरस क्यों ना हो, उन सब से लड़ने को बहुत ही कारगर साबित हो रहा है ये दवाई आज का, जिसका नाम है सैंग्यूनेरिया नाइट्रिका दोस्तों। तो उसके विस्तृत जो क्लिनिकल टिप्स है उसके बारे में बात करेंगे, क्या क्या डिजीज ये कवर अप करता है उसके बारे में बात करेंगे। फिर अंत में वीडियो के मैं पोटेंसी के बारे में बताऊंगा, कौन सी पोटेंसी बहुत ज्यादा आपको कारगर साबित होगी और क्विकली एक्शन आएगा, तो उसके बारे में मैं बताऊंगा। वीडियो के अंत में जरूर देखिए अंत तक, ये वीडियो सबके लिए महत्वपूर्ण है। वायरल सीजन में इन्फ्लुएंजा फ्लू रिलेटेड जितने भी सिम्टम्स है, जैसे कि स्नीजिंग होना, कंटिन्यूसली छींक आना, नाक से पानी बहना, नाक बंद हो जाना, छाती का जो ये स्टर्नम पार्ट है यहाँ के पीछे दबाव महसूस होना, जकड़न महसूस होना, उसके साथ साथ गले में जलन होना, फायरेंजाइटिस जिसको बोलते हैं, या फिर टॉन्सिलाइटिस, उन तमाम बीमारियों के लिए बहुत ज्यादा असरदार है ये दवा सैंग्यूनेरिया नाइट्रिका। नजल ब्लीडिंग जो होता है कंटिन्यूसली, जिनको सर्दी जुकाम लगा रहता है तो उनके नाक से कभी कभी खून निकल आता है, तो वो जो घाव बन जाता है, एसिडिक जो वल्गम निकलता है नाक से, जो पानी होता है वो कभी कभी एसिडिटी होने से ज्यादा वहां पर अल्सर क्रिएट हो जाता है, तो वहां से कभी कभी खून का रिसाव होने लगता है जो आपके साइनस के अंदर, तो उस अल्सर को भी जल्दी रिकवर करता है। अगर जीभ में अल्सर हो गया, टंग अल्सर, तो उसको भी ये रिकवर कर सकता है सैंग्यूनेरिया नाइट्रिका। तो ये जो क्लिनिकली हमने इसका अप्लाई किया है, ज्यादातर इन्फ्लुएंजा फ्लू के साथ साथ नजल ब्लॉकेज जो होता है, चाहे वो वल्गम वाली नजल ब्लॉकेज हो या फिर नजल पॉलिप वाली नजल पॉलिप, जो नाक के अंदर मांस बढ़ जाता है, वो इसी साइनस प्रॉब्लम के कारण हो रहा है। सर्दी जुकाम जिनको बार बार लगा रहता है तो ये पॉलिप क्रिएट हो जाता है, मांस का टुकड़ा जो कि ऑब्स्ट्रक्ट करता है, प्रॉपर तरीके से खुल के नहीं ले पाते सांस। तो यही सेंसेशन गले में भी फील हो सकता है, छाती में भी जकड़न हो सकता है। तो ये तमाम सिम्टम्स के लिए बहुत ही कारगर साबित हो रहा है आज का ये दवा सैंग्यूनेरिया नाइट्रिका। क्लिनिकली हाईली हम यूज करते हैं आज के इस वायरल सीजन में। अब रही पोटेंसी की बात, क्योंकि मैंने कहा ये एक एक्यूट दवाई है, आप इसको लोअर पोटेंसी में बहुत क्विकली यूज कर सकते हैं, रिपीटेडली यूज कर सकते हैं, जैसे कि 3x, 4x, 6, 12 और 30। इन लोअर पोटेंसी में आप क्विकली इस्तेमाल कर सकते हैं, कारगर साबित होगा फ्लू, इन्फ्लुएंजा और नजल ऑब्स्ट्रक्शन, चाहे वो पॉलिप का हो या फिर म्यूकस वाली चीजों का जो नजल ब्लॉकेज है। खांसी में भी बहुत ही असरदार साबित होता है ये। अगर आप इसको एक्यूट में यूज करना चाहें तो अगर ये टैबलेट में मिले या फिर लिक्विड में मिले, किसी भी कंडीशन में ये मिले, आप इसको रिपीटेडली यूज करिए 15-15 मिनट, 20-20 मिनट में। जैसे ही इसको रिलीफ मिल जाए आपको, उसका ड्यूरेशन आप बढ़ा देना। 30 दिन में 2 से 3 बार आप यूज करिए, 5 से 7 दिन, पावर बढ़ाते बढ़ाते फिर उसको 200 में दिन में 2 बार, 2 से या 3 दिन दे सकते हैं, उससे ज्यादा मत देना। फिर उसके बाद 1 ml का एक सिंगल डोज देकर आप 1-2 महीने बाद छोड़ सकते हैं। तो ये उसका सीक्वेंस है। लोअर पोटेंसी में बहुत ज्यादा असरदार है, एक्यूट दवाई है सैंग्यूनेरिया नाइट्रिका। तो आज के सीजन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैं चाहता हूं कि आप सब इसको लोअर पोटेंसी में अपने घर में रखिए। किसी को भी अगर इसी तरह का जो इन्फ्लुएंजा फ्लू वाला या वायरल इन्फेक्शन हो, क्विकली आप इस्तेमाल करिए, हर तरह के बीमारी के लिए काम करेगा। चाहे सर्दी जुकाम हो, नाक से पानी बहना, छींक आना, नाक के अंदर जलन होना, खांसी होना, बुखार होना, हर तरह के प्रॉब्लम के लिए क्विकली इफेक्टिव आएगा। ऑफ कोर्स आप इसके साथ दूसरी जो दवाइयां हैं सर्दी जुकाम के लिए, जैसे आर्सेनिकम एल्बम है, जेलसिबियम है, पल्सेटिला है, साबाडिला, इन दवाइयों के भी अप्लाई कर सकते हैं। बहुत जल्दी आपको रिलीफ मिलेगा और वायरस से डरने की कोई जरूरत नहीं है। फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, बहुत वीडियोस मैंने बनाया है सी और वायरस के लिए, अभी ओ वायरस की भी आ गया है, फिर बहुत सारे म्यूटेशन फ्यूचर में आने वाले, तो आपको डरने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। होम्योपैथिक की जो जो भी दवाइयां हैं वो इन सारे वायरस से लड़ने के लिए बहुत ही सक्षम है। अगर आप होम्योपैथी का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको इन वायरल इन्फेक्शन से डरने की कोई जरूरत नहीं है। बिंदास यूज कीजिए सारी होम्योपैथिक दवाइयां।
इफेक्टिवली काम करेगा। तो आज के लिए बस इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक्स अगेन। और वीडियो को शुरुआत से लेकर अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जो मेरे पुराने दोस्त हैं वो वीडियो को ज़रूर अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें, और जो मेरे नए दोस्त जुड़ रहे हैं इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और जो बेल आइकन है उस पर ज़रूर क्लिक करें, ताकि जो भी नया वीडियो मैं आने वाले दिनों में अपलोड करूं तुरंत यूट्यूब की तरफ से आपको नोटिफिकेशन मिले। होम्योपैथी के प्रचार और प्रसार करने के लिए आप सबको धन्यवाद। नमस्कार।